देखो मैं इसे हाथ लगा रही हूँ, फिर भी कुछ नहीं कर रही है। शायद बहुत डरी हुई है। किसी ने इसे काटा तो नहीं, क्योंकि इसकी चोंच भी थोड़ी आगे से कटी हुई है। शायद इसे किसी चील ने खा रही है। मेरे को थोड़ा डर भी लग रहा है। कुछ बोलने की कोशिश कर रही है, देखो कुछ कहने की कोशिश कर रही है, मेरे पास आ रही है, लेकिन मुझे डर भी लग रहा है। ऐसे थोड़ा सा आगे कॉल ले आती हूँ कि बारिश में भीगे ना। देखो कैसे देख रही है, कुछ कहना चाहती है। ओह मेरे पास आ रही है, मेरे पास आ रही है। देखो उसे सेफ फील हो रहा है ना, इसलिए वो मेरे पास को आ रही है। देखो देखो यहाँ पे आ गई। शायद ये उड़ नहीं पा रही है।